देखिए ये पत्ता जो है, ये पत्ता मुठिया सीज का ये पत्ता है। ये पत्ता बहुत ठनका होता है और इस पत्ते से 2 बीमारी जाता है। जिस बच्चे और बड़े आदमी को खांसी का पूरा शिकायत है, इस पत्ते को आग में सेक करके रस गार करके 4 बूंद घी मिलाकर गाय का पीने से खांसी उसका नष्ट हो जाता है। दूसरी नंबर, इस गाछ पेड़ के नीचे चीर के कचिया से उसमें जाकर के 25 दाना बूट भर दीजिए। एक बूट को रोज खाइएगा तो आपका एक सिरा पोता, आंड़ दर्द करना, नस में दर्द होना, पानी बढ़ना, ये ठीक करेगा। ये पत्ता बहुत ठनका है। ये पत्ता देखिए ऐसे टूट गया। ये पत्ता का काम है, इसका नाम है मुठिया सेज। ये पत्ता काली माँ के जीव के तरह होता है। कौन कौन जगह पे पत्ता मिलेगा? किसी कोई शौकीन आदमी है वही गाछ पेड़ लगाता है अपने अपने आंगन में, घर में, बाहर में लगाता है। इसका मुठिया सेज है। वो 1 मुट्ठी का होता है, मोटा पेड़ होता है 1 मुट्ठी का, और इस पत्ते से बहुत काम आता है। खांसी में तो पहले काम आता है। मतलब खांसी के लिए परफेक्ट है। हाँ, खांसी के लिए जिसके पोता में दर्द है, नस मोटा गया है, दर्द करता है, पानी बढ़ गया है, उसमें इस पत्ते को लेकर के बूट में मिला करके इसको सेवन करना पड़ता है। इसके दूध से काम होता है। अच्छा, यह पत्ता बहुत ठनका होता है। देखिए ये पत्ता में कोई दम नहीं है, लेकिन पत्ता एकदम ठनका है। इसके दूध से काम होता है, पानी बढ़ने में, नस मोटाने में, और ये खांसी के लिए अचूक दवा है। बच्चा हो, बूढ़ा हो, नौजवान हो, किसी भी आदमी को खांसी या परेशान रहते हैं, इस पत्ते का रस और गाय का घी मिला करके पिलाने से खांसी उसका ख़त्म हो जाता है। तो दोस्तों एक बार आप लोग आजमा के देखिए। ऐसे भी बाबा का दवा कोई भी गलत नहीं है। और कमेंट में भी देखें, जो ठीक हो गया है वो कमेंट भी करता है कि बाबा का दवा सही है। और सब वीडियो बहुत है, आप प्रोफाइल खोल के देखें कि कितना लाभदायक नुस्खा बताते हैं। ठीक बाबा जी कहाँ घर आला अपना? NTPC कालगाँव। NTPC। तो बाबा का कितना दिन से जाने छे? बाबा को मोटा मोटी 3 महीना से जान रहे हैं। 3 महीना। हाँ। और उससे पहले पहले बोलिए। उसके पहले जो है बहुत दवाई खाए। अच्छा। जिसमें कि वो फायदा नहीं हुआ। बाबा का गैस का दवाई खा रहे हैं, जिससे कि हमको बहुत आराम है। अच्छा। और इसका मतलब इनका प्रचार जो है हम और भी जगह कर रहे हैं। हाँ। अब बताते हैं कि बहुत बढ़िया दवाई देते हैं। मतलब आप ठीक हो गए तो आप चाहते हैं कि कोई ठगाए नहीं, बाबा से ही दवा ले ठीक हो जाए। हाँ हाँ, ठीक है। ऐसे तो बाबा का सब दवा सही होता है। ठीक है, आपको ये तो लाइव वीडियो हम दिखा रहे हैं। तो बोलिए बाबा सिर के विषय में, बोलिए क्या फायदा? बाबा सिर का दवाई लिए बाबा का, जिसमें कि उनको बहुत आराम है। मतलब फायदा कर रहा है।